नमस्कार दोस्तों, खर्राटे की समस्या लगभग हर घर में देखने को मिलती है। किसी को ये समस्या कम होती है और किसी किसी को ये समस्या बहुत ज़्यादा भी हो सकती है, जिसके कारण आपकी और आपके पास में सोने वाले की भी नींद खराब होने लगती है। दोस्तों, थोड़ा बहुत खर्राटा आना नॉर्मल होता है, लेकिन आपको ये समस्या ज़्यादा रहती है तो आज मैं आपको एक ऐसे होम्योपैथिक ड्रॉप के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि स्नोरिंग यानी खर्राटे की समस्या में काफ़ी इफेक्टिव रहता है। दोस्तों, एलन कंपनी का स्नोरी ड्रॉप खर्राटे की समस्या में काफ़ी लाभदायक रहता है। इस ड्रॉप की 10 से 15 बूंदें चौथाई कप पानी में मिलाकर आपको रात में सोने से 1 से 1.5 घंटा पहले लेनी होगी और इसके बाद आपको दोबारा से सोते समय इस ड्रॉप की 10 से 15 बूंदें चौथाई कप पानी के साथ लेनी होगी। इस ड्रॉप को आप लोगों को लगभग 3 महीने तक इस्तेमाल करना होगा।